पदारोसा में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे स्पेशल मसाला चाय। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ मैंने लिया है 1 गिलास पानी। अब इसमें 10 से 12 तुलसी के पत्ते जो कद्दूकस किए हुए हैं, 2 टेबलस्पून अदरक कद्दूकस करके डाली है। आप चाहें तो कूटकर भी डाल सकते हैं। आधा टीस्पून इलायची पाउडर, आधा टीस्पून काली मिर्च पाउडर। आप चाहें तो कूटकर भी डाल सकते हैं। 2 से 3 लौंग बारीक कूटकर डालेंगे। अब 1 मिनट तक इन सबको उबालेंगे। दो चम्मच चाय पत्ती डाल रही हूँ। आप टेस्ट के हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं। पानी आधा रहने तक लो फ्लेम पर उबालेंगे, जिसमें 4 से 5 मिनट लग जाते हैं। इसमें 1 गिलास दूध डालेंगे। टू एंड हाफ चम्मच चीनी डाल रही हूँ, जो आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहें तो चीनी की जगह मिश्री डाल सकते हैं। अगर गुड़ डालना चाहें तो आप फ्लेम बंद करके मिक्स कर ले, नहीं तो चाय फट जाएगी। से 3 मिनट चाय को अच्छे से उबलने देंगे। इस चाय से सर्दी जुकाम में काफ़ी हद तक राहत मिलती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक यू।